अस्सलाम वालेकुम। इंजमाम भाई हैं जी, रावलपिंडी से। भाई ने ये बैट भेजा था। बैट की वुड कोकोनट वुड बैट था। फ्रंट सरफेस रफ और डैमेज था। बैक साइड से भी बैट काफ़ी रफ था। भाई कह रहे थे एक तो इस बैट को अच्छा सा रिपेयर करना है, दूसरा हमेशा वाली बात कि बैट को न्यू लुक भी देनी है। अपनी तरफ से कोशिश की है जी कि इंजमाम भाई के बैट को अच्छा सा रिपेयर भी करूं और बैट को न्यू लुक भी दूं। मेरी तरफ से तो भाई का बैट है जी रेडी। बाकी भाई और आप पे छोड़ते हैं जी, कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको बैट की लुक कैसी लगी।